जी अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको अभी अपने कमर्शियल का अपडेट देने जा रहा हूँ। ये कोई 4-5 माह पहले हमने जब स्टार्ट किया था तो बुनियादों से स्टार्ट किया था और इस बीच में मैं आपको साथ साथ अपडेट देता रहा हूँ। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इसकी टाइल लग रही है। ये सीढ़ी है, सीढ़ी जो है ये लग चुकी है, ये वाली, ये सीढ़ी सारी लग चुकी हुई है इसकी, ये वाली। और अब हमारी जो है वो टाइल वर्क हो रहा है। टाइल की क्वालिटी देखें और टाइल की जो फिक्सिंग है वो देखें कितनी ज़बरदस्त हुई हुई है। ये देखें, ये किचन की स्लैब है। ये किचन से आउटर व्यू है, बाहर का व्यू है ये। और ये हमारा वॉशरूम है। वॉशरूम की टाइल की सिलेक्शन जो है वो बहुत सिंपल है और डिसेंट है और यही खूबसूरत लगती है। ये देखें।